हाँ सुरेश, क्या कर रहे हो? मिटाना है। मिटाने का काम कब से ले लिया भाई? मिटाने का काम बहुत दिनों से करने लगा, मिटा भी रहा है, कभी कभी बना भी अभी देते हैं। तक तुम मॉड्यूलर किचन बनाने वाले थे और आज से तुमने देखा पूरा एक कबाड़ा मिटाने का काम चालू कर दिया नया है। किचन को तोड़ के नया बनाया तो नया बना भी देते हैं। अच्छा, ऐसा है अच्छी क्या? क्वालिटी का बनाएंगे इसको। जी, कैसा है क्वालिटी? थोड़ा पुराना मॉडल हुआ है। पुराना मॉडल? अब इसमें क्या नया मॉडल लगेगा। हाँ, चलो बढ़िया है, बढ़िया। बनाओ बनाओ बनाओ। बात के